वाशिंग मेसिन पाखरे रखंतुनी दुईटी जिनिस। परिवार रे होई पारे आर्थिक समस्या। वास्तुशास्त्र अनुसार आम घरे रखा जाइतिबा प्रत्येक वस्तुर एक निर्दिष्ट शक्ति थाए जहा आम जीवन उपरे सकारात्मक किंबा नकारात्मक प्रभाव पकाई थाए। आधुनिक समय रे वाशिंग मेसिन प्रत्येक घरर एक अपरिहार्य अंश हो जाइछि। किंतु आपण जानते कि वाशिंग मेसिन रखिबार भूल दिग किंबा एहार पाखरे रखा जाइतिबा किछि जिनिस आपनकु कांगाल करि देई पारे। वास्तुशास्त्र अनुसार बालकनी रे वाशिंग मेसिन रखिबा संपूर्ण भूल नुहे, किंतु एहा आपनक बालकनी केउ दिगको मुह करूछि ताहा उपरे निर्भर करे। वास्तु अनुसार वाशिंग मेसिन रखिबा पई सबठारु उपयुक्त दिग हेउछि दक्षिण पूर्व नचेत उत्तर पश्चिम। उत्तर पूर्व दिगरे केबे भी वाशिंग मेसिन रखंतु नाही। एहा देवतांक दिग एवं एठाके मैला पानी बाहरिबा द्वारा घरर शांति नष्ट हुए एवं व्यवसाय रे क्षति हुए। दक्षिण पश्चिम दिगरे मेसिन रखिबा द्वारा परिवार सदस्यंक मध्यरे मनांतर सृष्टि हुए। वाशिंग मेसिन पाखरे किछि निर्दिष्ट जिनिस रखिबा भी उचित नुहे, जेपरि झाड़ू एवं घर पोछा। झाड़ू को देवी लक्ष्मी प्रतीक भाव में विवेचना करा जाए एवं एहाकु सर्वदा लुचाई रखिबा उचित किंबा एक शांत स्थान के रखिबा उचित। झाड़ू किंबा पोछा वाशिंग मेसिन पाखरे रखिबा द्वारा घरे आर्थिक समस्या सृष्टि हुए, धन हानि हुए एवं बैंक अकाउंट खाली हेबाकु लागे। वाशिंग मेसिन निजे पोशाकरू मैला सफा करे। जदि आपण एहार ठीक पाखरे डस्टबिन रखंती तेबे सेही अंचल रे राहु एवं केतुर नकारात्मक प्रभाव बहुत बढ़ी जिवो। एहा परिवार सदस्यंक मध्यरे मानसिक चाप, मुंडबिंधा एवं अनावश्यक खर्च वृद्धि करे, जहा द्वारा संचय शेष होबाकु लागे। अनेक समय रे आमे सुविधा पाई वाशिंग मेसिन उपरे किंबा ताहार निकटरे थिबा कांथरे एक मेडिसिन बॉक्स रखि देइथाउ। वास्तु अनुसार एहा एक बड़ भूल। वाशिंग मेसिन मैला सफा करे एवं सेथिरु बाहरुथबा पानी शरीररु निष्कासित वर्ज्यवस्तु सहित समान। जदि आपण सेठाके औषध रखंती तेबे एहा घरे रोग एवं असुस्थतार एक चक्र सृष्टि करे। एहा द्वारा परिवार सदस्यंक स्वास्थ्य बारंबार खराब हुए एवं रोग पई अजथा खर्च बढ़ी थाए। धीरे धीरे आपणकर संचित अर्थ डाक्तरखाना एवं औषध पछरे शेष हो जाए, जहा बैंक बैलेंस खाली हेबार मुख्य कारण हुए। केबे भी वाशिंग मेसिन पाखरे निजक पर्स किंबा कोनोसी मूल्यवान सोना गहना रखंतु नाही। वास्तुशास्त्र कहिछि वाशिंग मेसिन हेउछि निष्कासन बा ड्रेनेज रो प्रतीक। वाशिंग मेसिन पाखरे टंका रखिबा द्वारा आपणक घरे आसुथबा धन मध्य पानी भଳି बोहि जाए। एहा द्वारा खर्च नियंत्रण बाहर को चली जाए एवं आर्थिक अभाव देखा दिए। जदि आपण भूलले मध्य पोशाक पॉकेट रे टंका छाड़ी दियंती एवं ताहा मेसिन रे धोई होई जाए तेबे एहाको मध्य अशुभ बोली धरा जाए। निज घरर वास्तु को सठिक रखिबा पई एही छोट छोट परिवर्तन करंतु। वाशिंग मेसिन पाखरु औषध एवं मूल्यवान जिनिस दूरेई रखंतु, जहा द्वारा आपणक घरे लक्ष्मीक वास रहिबो एवं अजथा आर्थिक संकटरू मुक्ति मिलिबो। ब्यूरो रिपोर्ट, कनक डिजिटल।